ये वैक्यूम क्लीनर का जो है, कारपेट का वैक्यूम क्लीनर का जो है काम भी हो रहा है। तो जैसे कि ये फ्लोर में जो है पूरा ये कारपेट जो है बिछा हुआ, कितना अच्छा से जो है ये पूरा जो है क्लीन हो जा रहा है। तो जैसे कि ये जो है बहुत ही अच्छा तरीक़ा से ये पूरा साफ़ हो जा रहा है। वैक्यूम क्लीनर का जो ये कारपेट का काम, ये काम अभी जो है चल रहा है। कितना डस्ट लगा हुआ था, पूरा डस्ट सब जो है ख़त्म हो गया। बहुत ही अच्छा जो है इसका काम जो है वैक्यूम क्लीनर का, ये कारपेट में ख़ास करके होता है।